ನಚಿ ಇಂದ್ರಜಾಲಾದೇರ್ ಬಹುಮೋಕಲ್ಪಿತಸ್ಯ ಬಹುದೃಷ್ಟಿಕಸ್ಯ ಏಕಸ ಪ್ರಸಿದ್ಧತ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಸಿದ್ಧಿ. ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷಿ ಕಹ ಸಕ್ತಾ ಭಯ ಹಮ್ ದೇಖ ರೇ ಹೇ ಏಕ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅಪ್ನಿ ಮೋಹಸೆ ಕಲ್ಪನಾ ಕರ್ತಾ ಹೈ ಅನೇಕ ಉಸ್ಸೆ ಮೋಹಿತ ಹೋ ಜಾತೆ ಹೈ ಅನೇಕ ಲೋಕೋ ದೇಖ ರೇ ನಾ ಔರ್ ಸಬ್ ಸೋ ಮಾನ್ ರೇ ಜೈಸಾ ವೋ ಮಾನ್ ರಾ ವೈಸೆ ಸಭಿ ಉಸಿ ಕೋ ಮಾನ್ ರೇ ದೃಷ್ಟಿ ಅಂತರ ಹೇ ನೀ ಇಸ್ಲೇ ಏಕ ವಿದ್ಯಾ ಕೇ ದ್ವಾರಾ ಅನೇಕೋ ಕಾ ಗ್ರಹಣ ಹೋನೆ ಮೇ ಕ್ಯಾ ಆಪತ್ತಿ ಆಪಕೋ. ಇಂದ್ರಜಾಲಾದೇರ್ ಬಹುಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತಸ್ಯ ಬಹುದೃಷ್ಟಿಕಸ್ಯ ಸರ್ ಬಹುತ್ ಸಾರೇ ಮೋಹ ಕಿ ಕಲ್ಪನಾ ಕಿ ಔರ್ ಬಹುತ್ ಸಾರೇ ದೃಷ್ಟ ಹೇ ಏಕಸ್ಯ ಪ್ರತಿ ಪ್ರಭೋ ದೃಷ್ಟಿಕಸ್ಯ ಏಕಸ್ ಪ್ರಸಿದ್ಧತ್ವಾತ್ ಏನೋ ಇಂದ್ರಜಾಲ ಕೌಣೆ ಅಕೇಲ ಸಾರಾ ಖೇಲ್ ಖೇಲ್ ರಾ ತೋ ಉಸಿ ಪ್ರಕಾರ ಸೇ ಕ್ಯೂ ನೀ ಹೋ ಸಕ್ತಾ ತೋ ಹಮಾರ ಅನುಮಾನ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಸಿದ್ಧಿ ಹೋ ಜಾಯೇಗಿ ಆಸ್ ಅ ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷ ಜಬ್ ಕಹೇಗಾ ಅಥವಾ ಐಸಾ ಮತ್ ಕಹೋ ಐಸಾ ನೀ ಕಹಿ ಸಕತೆ ತತ್ತನ್ ಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತ ಸ ತತ್ ದೃಷ್ಟಸ್ಯ ಚ ಭಿನ್ನತ್ವಾತ್ ಐಸಾ ನೀ ಹೇ ತತ್ತದ ಮೋಹ ಸೇ ಕಲ್ಪಿತ ವಸ್ತು ಔರ್ ತತ್ ದೃಷ್ಟ ಕ ದೃಷ್ಟಿ ಮೇ ಬಿ ಸಬ್ ಭಿನ್ ಭಿನ್ ನಹಿ ಹೈ ಏಕ ನಹಿ ಹೈ ಏಕ ಸೇ ಕಹ ಏಕ ಹೀ ಹೈ ಏಕ ನಹಿ ಹೈ. ಇಂದ್ರಜಾಲ್ ಕುಛ ಕಲ್ಪನಾ ಕರ್ಕೆ ದಿಖಾ ರಾ ಹೈ ವೋ ಕುಛ ಕಹ ರಾ ಹೈ ಔರ್ ಆಪ್ ಉಸ್ಕೋ ಸುನ್ ರಹೇ ವೈಸೆ ಉಸ್ಕೋ ಮಾನ್ ರಹೇ ಏನ ಆಪ್ ದೇಖ್ತೇ ಉಸ್ಕೋ ಅಪ್ನೇ ಅನುಸಾರ ಹೀ ದೇಖ್ತೇ ಆಪ್ಕೆ ಲಿಯೇ ಅಲಗ್ ದಿಖ ರಹಾ ಉಸ್ಕೆ ಲಿಯೇ ಅಲಗ್ ತೇರೆ ಕೋಯಿ ಅಲಗ್ ಸಬ್ಕೆ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಚೀಜ್ ದಿಖ ರಹೀ ಹೈ ಇಸ್ಲೇ ಆಪ್ ಯದಿ ಪೂಛೇ ಕಿಸ್ರೇ ಇಂದ್ರಜಾಲ್ ಅಪ್ನೇ ಮಾಯಾ ಭೀ ದಿಖಾಯಾ ಮಾಯಾ ಉಸ್ನೇ ಉಸ್ಕೆ ಬಾದ್ ಕಹೋ ದಸ ಲಡ್ಕೋ ನೇ ದೇಖಿ ದಸೋ ಲಡ್ಕೋ ಕಹೋ ಆಪ್ನೇ ಕ್ಯಾ ದೇಖಾ ಮಾಯಾ ಲಿಖೋ ಆಜ್ ಕಾ ಖೇಲ್ ಜೋ ಹುವಾ ಉಸ್ಕೆ ಅಪ್ನೇ ಲಿಖೋ ದಸೋ ಏಕ್ ಲಿಖೇಂಗೆ ಕ್ಯಾ ಏಕ್ ಬಾತ್ ಲಿಖೇಂಗೆ ಕ್ಯಾ ಏಕ್ ವರ್ಣನ್ ನೀ ಕರ್ ಸಕತೆ ಕಿ ಸಬ್ಕಾ ದೃಷ್ಟಿ ಸಂಸ್ಕಾರ ವಾಸನಾ ಕೆ ಅನುಸಾರ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಹೈ ಏಕ್ ಹೀ ಚೀಜ್ ಉಸ್ನೇ ಬನಾಯಾ ಹೈ ಹಮ್ ಸಭಿ ಏಕ್ ಹೀ ಚೀಜ್ಕೋ ದೇಖ ರಹೇ ಹೈ ಲೇಕಿನ್ ಫಿರ್ ವೋ ಸಭಿ ಕೆ ದೃಷ್ಟಿ ವಾಸ್ತವ ಏಕ್ ನಹೀ ಹೈ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಹೀ ಹೈ ಕ್ಯೂಕಿ ಉಸ್ ವಸ್ತು ಮೇ ಗುಣ ದೋಷ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಗ್ರಹಣ ಹೋ ಜಾತಾ ಹೈ ಇಸೇ ಹರ್ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ವ್ಯಾಖ್ಯಾ ಲಿಖೇಗಾ ಉಸ್ಕಾ ಚೀಜ್ ಮೇ ಅಂತರ ಥೋಡಾ ಪಡ್ ರಹಾ ಹೈ ಲೇಕಿನ್ ಹಮಾರಿ ದೃಷ್ಟಿ ಕೆ ಕಾರಣ ಸೇ ಹಮಾರೆ ಲಿಯೇ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಹೈ ವೋ ಇಸೇ ಹರ್ ಜೋ ದರ್ಶಕ ಹೈ ಜಿತ್ನೇ ದರ್ಶಕ ಹೈ ಉತ್ನೇ ಹೀ ದೃಷ್ಟಿಕೋನ ಸಬ್ ಅಲಗ್ ಅಲಗ್ ಹೀ ಮಾನಾ ಜಾಯೇಗಾ ಉಸ್ಕೋ ಭೇದ ಮಾನ್ನಾ ಪಡೇಗಾ. ತದೇವ ಮಯಾ ದೃಷ್ಟಂ ತದೇವ ಮಯಾ ದೃಷ್ಟಂ ಇತಿ ಸಂವಾದಸ್ಯ ಚ ಏಕುರ್ ಬ್ರಹ್ಮ ಉತ್ಪಾದ ಏಕೋರ ಮನೆ ಭೀ ಇಸ್ಕೋ ಮನೆ ಭೀ ಹಾಥಿ ದೇಖಾ ಮನೆ ಭೀ ಹಾಥಿ ದೇಖಾ ಮನೆ ಭೀ ಹಾಥಿ ದೇಖಾ ಸಬ್ ಇಸ್ ಕೇಸೆ ಬೋಲ್ ರೇ ಭಾ ಇಸಿಲೇ ಬೋಲ್ ರೇ ಕಾರಣ ಹೈ ವಹ ಏಕ ರೂಪ ಬ್ರಹ್ಮ ಉತ್ಪಾದಾತ್ ಏಕ ರುಭ್ರಹ್ಮ ಉತ್ಪನ್ನ ಹುವಾ ಸಭಿಕೋ ತನ್ ನಿಮಿತ್ತ ಹರ್ಷ ಶೋಕಾದಿ ಕಾರ್ಯಾಣಾಮ್ ಏಕ ರೂಪತ್ವ ಚ ಅರ್ಥಮಿತ ಹರ್ಷ ಶೋಕಾದಿ ಕಾರ್ಯ ಭೀ ಕ್ಯಾ ಏಕ ರೂಪ ಹೀ ಹೈ ಸಭಿ ಏಕ ಸಾಥ್ ಖುಷ್ ಹೋ ರೇ ಕಭಿ ಐಸಾ ಹಸ್ ರೇ ಕಭಿ ಐಸಾ ತಾಲಿಯಾ ಬಜಾ ರೇ ಯೆ ಹೋತಾ ಹೈ ವಹ ಭೀ ಏಕ ಬ್ರಹ್ಮ ರೂಪ ನೇ ಬ್ರಹ್ಮ ಕೆ ಕಾರಣ ಸೇ ಹೀ ಹೈ ಇತನಾ ಹೀ ನಹೀ ಏಕ ದೃಷ್ಟ ಔತ್ಪಾತ್ಯಕ ಸವಿತ್ರ ಸುಷ್ಯಾದ ವನ್ಯೇಷ ವಿಸಂವಾದ ದೇಕ ಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತತ್ವ ಸಿದ್ಧೇ ಏಕೆ ದ್ವಾರ ದೇಖಾ ಗ್ಯಾ ಉಗತಾ ಹುವಾ ಸೂರ್ಯ ಮೇ ಉಸ್ನೇ ಕ್ಯಾ ದೇಖ ಲಿಯಾ ಏಕ ಕಾಲಾ ಛೇದ ದೇಖ ಲಿಯಾ ಕಹತಾ ಕಿ ದೇಖೋ ಭಾಯಿ ವಾಸ್ತವ ಮೇ ಐಸಾ ಹೈ ಏಕ ದೃಷ್ಟ ಏಕ ವ್ಯಕ್ತಿ ಕೆ ದ್ವಾರ ದೇಖಾ ಗ್ಯಾ ಉತ್ಪಾತ್ ಕ್ಯಾ ಉತ್ಪಾತ್ ದೇಖಾ ಉಸ್ನೇ ಸೂರ್ಯ ಮೇ ಛೇದ ದಿಖಾ ಮನೆ ಕಾಲಾ ಕಾಲಾ ಧಬ್ಬಾ ದಿಖಾಯಿ ದಿಯಾ ಅಶುಭ ಮಾನಾ ಜಾತಾ ಹೈ ಜಿಸ್ಕೋ ದಿಖತಾ ಹೈ ಮನೆ ಉಸ್ಕಾ ಮೌತ್ ನಜದೀಕ್ ಹೈ ಅಶುಭ ದಿಖ ರಹಾ ಹೈ ಕ್ಯಾ ಉಸ್ನೇ ಜೋ ದೇಖಾ ವೋ ಸಬ್ಕೋ ವಹಿ ದಿಖೇಗಾ ಉಸ್ಮೇ ವೋ ಕಹ ರಹಾ ಹೈ ದೇಖೋ ದೇಖೋ ಉಧರ ಕಾಲಾ ಮುಝೆ ದಿಖ ರಹಾ ಹೈ ಸಬ್ ದೇಖೇ ಸೂರ್ಯ ಕೋ ಕ್ಯಾ ಸಬ್ಕೋ ಕಾಲಾ ದಿಖಾಯಿ ದೇಗಾ ನಹೀ ದಿಖಾಯಿ ದೇತಾ ಜಿಸ್ಕಿ ಮೌತ್ ನಜದೀಕ್ ಹೈ ಉಸಿಕೋ ದಿಖ ರಹಾ ಹೈ ಕೇವಲ ಇಸೇ ಕಹತೆ ಹೈ ವಹಾಂ ಪರ್ ವಿಸಂವಾದ ಸಂವಾದ ನಹೀ ಹೈ ಅನ್ಯೇಷಾಂ ವಿಸಂವಾದಾತ್ ಏಕ ಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತತ್ವ ಸಿದ್ಧೇ ಹೈ ಏಕ ಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತತ್ವ ಸಿದ್ಧನೇ ಹೋತಾ ಇತರ ಏನಿ ಏಕಸ್ಯ ಪ್ರಪಂಚಸ್ಯ ಬಹುಮೋ ಕಲ್ಪಿತತ್ವೇ ಚ ಏಕಸಿದ್ಧಿಯ ತನ್ನಾಶೆ ಮುಖ್ಯ ಸರ್ವಮುಕ್ತಿರ್ ಅನಾಶೆಪಿ ಏಕಸ್ಯಾಪ್ಯ ಮುಕ್ತಿ ಕಥಾ ದೇಖೋ ಇದು ಏಕಸ್ಯ ಪ್ರಪಂಚ ಸಂಪೂರ್ಣ ಪ್ರಪಂಚ ಬಹುಮೋ ಕಲ್ಪಿತತ್ವೇ ಅಲಗ್ ಅಲಗ ವಿದ್ವಾಂಸ ಕಲ್ಪಿತ ಮಾನವಿಲೋ ಏಕಸಿದ್ಧಿಯ ತನ್ನಾಶೆ ಏಕ್ ಬುದ್ಧಿ ಸಂಗನಾಶ ಹೋಗ್ಯಾ ತೋ ಸಬ್ಗೆ ಮುಕ್ತಿ ಹೋನ ಚಾಹಿ ಅದು ಕಿಸಿಗೆ ಎದುರು ವಿನಾಶ ನೀ ಹುವಾ ಪರ್ ಕಿಸಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ನೀ ಹೋಗಿ ಫರ್ ಅದೇ ಏಕಸ್ಯ ಧಿಯಾ ತನ್ನಾಶೆ ಸರ್ವಮುಕ್ತಿ ರೀ ಅನಾಶೆ ಪಿ ಏಕಸ್ಯಾಪ್ಯಮುಕ್ತಿ ಕಿಸಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ನೀ ಉಪಾಯ ಆಪತ್ತಿಯೇ ನ ಚ ಏಕಮೇವ ಪುರುಷ ಭೇದೇನ ನಷ್ಟಂ ಅನಷ್ಟಂಚಿತಿ ಯುಕ್ತ ಏಕ ಹೀ ಪುರುಷ ಭೇದಸೆ ನಷ್ಟವಿಯೋ ಅನಷ್ಟವಿದೋನ ಮಾನಲೋ ಮನೆ ಕಹನೆ ಕಾ ಮತ್ಲಬ್ ಹೈ ವಿರುದ್ಧ ಕಿಸಿಗೆ ಪ್ರತಿ ನಷ್ಟ ಹೈ ಕಿಸಿಗೆ ಪ್ರತಿ ನಷ್ಟ ಹೀ ಹೈ ಹೇ ವಸ್ತು ಏಕಮೇವ ಸರ್ ಪುರುಷ ಭೇದೇನ ಕಿಸಿಗೆ ಪ್ರತಿ ನಷ್ಟ ಹೋಗ್ಯ ಕಿಸಿ ಪುರುಷಕ್ಕೆ ಪ್ರತಿ ಅನಷ್ಟ ಹೈ ಐಸೇ ದಿಕ್ಕೋ ಇದು ನ ಯುಕ್ತಂ ಕಿ ವಿರೋಧಾತ್ ಏಕ ಹೋತಾ ಹೋಗಿ ಕಿಸಿಗೆ ಪ್ರತಿ ನಷ್ಟ ಹೋ ಜಾಯ್ ಕಿಸಿ ನಷ್ಟ ನಾ ಹೋಗಿ ಕೈಸ ಹೋ ಸಕ್ತಾ ಹೈ
मैंने चीज एक रखा, ये पेंसिल है मान लो आपके सामने दिख रहा है, अब एक ने इसको नष्ट कर दिया तो आपके लिए नष्ट नहीं है, हो सकता है क्या एक के प्रति नष्ट हो जाए तो ये दूसरा कहना मेरे प्रति भी पेंसिल है, तो फिर कहेंगे हम लिखो फिर उससे, तुम्हारे लिए है तो लिखो ना उससे, लिख सकता है क्या यदि नष्ट हो गया है तो। जिसने भी एक ने, जिसने एक ने भी ग्रहण किया उसको और उसने उसको नष्ट कर दिया है और दूसरे के प्रति वो अनष्ट नहीं हो सकता। अरे दूसरे के लिए अनष्ट है फिर पहले वाले के लिए भी वो अनष्ट ही माननी पड़ेगी। एक वस्तु यदि है बहुकल्पित होने के बावजूद भी, पुरुष भेद के बावजूद भी नष्टानष्ट व्यवहार नहीं हो सकता। यदि वस्तु एक है, एक के लिए नष्ट हुआ तो सबके लिए नष्ट हो गया, जैसे एक ही प्रपंच है, अब मेरे लिए नष्ट हो गया और आपके नष्ट नहीं हुआ, नहीं हो सकता है जब तक अविद्या भेद नहीं मानेंगे। इसलिए चलो ना अविद्या भेद सिद्ध करना है, नाना जीव सिद्ध करना है। अभी तो पूर्व पक्ष बोल रहा है, खंडन कर रहा है, वो कोई जरूरत नहीं बोल रहे कि अविद्या से काम चलेगा। अविरोधेव तमेव प्रति युगपद एकमेव नष्टमनष्टं च स्यात्। यदि विरोध अविरुद्ध वस्तु यदि कहोगे तो विरोधात् अपने समाधान कर दिए, विरोध है ये नहीं हो सकता। अविरोधेव तमेव प्रति युगपद एकमेव, एक ही व्यक्ति के प्रति क्या होगा फिर युगपद अनुभव होना चाहिए, नष्ट भी अनष्ट भी दोनों होना चाहिए। फिर किसी भी व्यक्ति के प्रति यदि अविरुद्ध है नष्टानष्टत्व किसी वस्तु का फिर युगपद अनुभव हो जाना चाहिए, आपत्ति है। इसे द्विचंद्र आदेश युगपद नष्टानष्टत्व से असंप्रतिपन्नत्वात्। अरे द्विचंद्र आदि में हो जाता है युगपद सबको, दो चंद्रमादि का और सबका दो चंद्र दूर हो गया, कहते ऐसा नहीं होता है। द्विचंद्र आदियों के विषय में आप संप्रतिपन्न ज्ञान नहीं कह सकते, उभय में संप्रतिपन्न ज्ञान नहीं कह सकते कि युगपद नष्टानष्टत्व। जिसको बीमारी है उसको दिखते रहेगा द्विचंद्र, जिसको बीमारी नहीं है उसको नहीं दिख रहा है। वहाँ दिखने ना दिखने के पीछे एक अविद्या वस्तु कार्य नहीं है किंतु स्वगत दोष है, इंद्रियगत दोष है। यहाँ किसी इंद्रिय में बीमारी है उसको दो दो चंद्रमा दिख रहा है, अन्यों की इंद्रिय में बीमारी नहीं है उसको नहीं दिखाई दे रहा है। इसे सभी के द्विचंद्र जो है किसी के लिए नष्ट हो गया, मैंने बहुतों के लिए नष्ट हो गया और एक के लिए अनष्ट है, ऐसी बात नहीं है। द्विचंद्र का नष्टता और अनष्टता का कारण से दिखना ना दिखना एक कारण नहीं बनता है। एक अविद्या के परिकल्पित द्विचंद्र का नाश अनाश सकल के प्रति उपयोगी नहीं होता है कि जिसको जिस अविद्या से प्रतीत हुआ, मान जिसके रोग आदि कारण से अविद्या के द्वारा प्रतीत हुआ द्विचंद्रमा, उसके लिए विद्यमान है, अन्यों के लिए वो नहीं विद्यमान है। इसका अर्थ यह नहीं कि अन्यों के लिए नष्ट हो गया, उसके लिए अनष्ट है दूसरों के लिए नष्ट हो गया, ऐसा अर्थ नहीं है। ये आप नहीं घटा सकते, क्यों असंप्रतिपन्नत्वात्, या ऐसा किसी सर्वमत स्वीकृति नहीं हो सकती है। भ्रांत पुरुष भेदेन तस्यापि भेदात्, और भ्रांत पुरुष भेद के कारण से उसे भेद हमें दिखाई देता है, हर वस्तु में भेद दिखाई देता है। तस्मात न विद्या भेदो नापि तद्भेदात् जीव भेद सिद्धिर्थि सिद्धांत। इसलिए अविद्या का भेद मानने की कोई आवश्यकता नहीं है और अविद्या भेद को लेकर जीव भेद की सिद्धि भी आप नहीं कह सकते, इस प्रकार से पूर्व पक्ष स्थित हो जाता है। अब सिद्धांत आरंभ करेगा, यहाँ तक ठीक है। दूषणांतर माह मोहांतर इत्यादि ना विमत मोह तत्कार्याणी देवदत्तीयानी दृश्यत्वात् संप्रतिबन्धवद् इत्यर्था, ऐसा अनुमान लगाना चाहता है। विमत जो है मोह तत्कार्य क्या है, वो देवदत्ती है, एक व्यक्ति का है, वो दृश्य होने से संप्रतिबन्धवद् सर्वमत स्वीकृत घटादि के समान कह दिया। अतः अन्य दृश्यत्वाद वैपरीत्यमपि शक्य अनुमानम, लेकिन अन्य दृश्य को लेकर के हम अनुमान विपरीत भी कर सकते हैं। क्या विपरीत करेंगे आप, यदि विमतम विमत मोह तत्कार्याणी, विवादास्पद जो मोह है, विवाद मोह क्या है, अनेक मोह, देवदत्त का अलग उसका अलग उसका अलग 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 करके अलग अलग आपने लिया, तो जो विमत मोह और उसके कार्य है वो आपने कहा देवदत्तियानी, तब कहते अन्य दियानी भी भवंती, विपरीत अनुमान हम कर सकते हैं। अन्य दृश्यत्वात् हेतु देंगे, फिर आप देवदत्ती दृश्यत्वात् कहोगे वो तो अन्य दृश्यत्वात् हेतु बना दूंगा, वहाँ भी संप्रतिबन हो जाएगा दृष्टांत, रजतादि ले लो। इसे कहते हैं अन्य दृश्यत्वात् वैपरीत्य भी शक्य अनुमानम, इसे न हेतु दृष्टांत और असिद्ध रीत्या। तब पूर्व पक्ष कहता है ऐसा अनुमान भले कर लेगो, एक देशी सिद्धांत का तो पूर्व पक्ष से खंडन करेगा ना, पीछे जब भी बोल रहा है एक देशीय सिद्धांत बोलता है, एक पूर्व पक्ष खंडन करते जाता है। वो कहते हैं नहीं हो सकता, क्यों, तुम्हारा हेतु भी बनेगा नहीं, तुम्हारा दृष्टांत भी बनेगा नहीं, अन्य दृष्टत्व मात्र से वस्तु भेद नहीं होगा। क्यों, इंद्रजाल का दृष्टांत उठाया उसने,
ಅನ್ಯಮೋಹ ಇತ್ಯಾದಿನಾ. ಸ್ವಪಕ್ಷೇ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಸಿದ್ಧಿಮ, ಅಸ್ವಪಕ್ಷ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಸಿದ್ಧಿಕರ್ರೆ ಸ್ವಮೋಹ ಇತ್ಯಾದಿ. ನಾನು ಮಾಯಾವಿ ಪ್ರದರ್ಶಿತ ಪ್ರಾಸಾದಾದಿ ನಿಗರಣಾದೇರ್ ಮೋಹ ವಿಕಲ್ಪಿತಸ್ಯಾಪಿ ಬಹುದೃಶತ್ವದ್ದು ಅತ್ರಾಪಿ ಅನ್ಯಮೋಹಾದೇರ್ ಅನ್ಯದೃಶತ್ವಂ ಕಿಂನ ಸ್ಯಾತ್. ಇದೇಕ್ ದೇಶಿ ಪೂಜ್ತಾ ಹೇ ಭಯ ಮಾಯಾವಿಕ ಪ್ರದರ್ಶಿತ ಪ್ರಾಸಾದಾದಿಯಂಕೋ ಪ್ರಾಸಾದಾದಿಕ ನಿಗರಣ ಮೋಹ ವಿಕಲ್ಪಿತಸ್ಯಾಪಿ. ಅವಿ ಇಂದ್ರಜಾಲಿಕ್ಕೆ ಮಕಾನ್ಕೋ ಖಾಯ್ಗಾ ಕೋಯ್ ಅವ್ ಬೋಲ್ ರೇ ಮಕಾನ್ಕೋ ಖಾರೋ ಅವ್ ದಿಖ ರೇ ಮಕಾನ್ ಖಾರಾ. ಏನೇ ಈ ಬಾರ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಆತಾ ಹೇ ಗಾಂವ್ ಮೇ ಕರ್ತೇನೆ ಲೋಕ ಸಡಕ್ಕೆ ಕಿನಾರೆ ದಿಖಾತೆ ಮಾಯಾ ಓಸನೇ ಮೇ ಕ್ಯಾಗಿ ಕಹಾ ಕಿ ಮುಖ ಮುಂಬೆ ಘುಸುಂಗ ಗೌ ಕಾ ಮುಂಹ ಮೇ ಘುಸ ರಾ ಹೂ ಔರ್ ಪೀಚೆ ಸೆ ಆ ರಹಾ ಹೂ ಬುದ್ಧಾ ಸೆ ಸಬ್ ಬೋಲ್ ರಹಾ ಹೈ ಔರ್ ಸಬ್ಕೋ ಐಸೆ ಹೀ ದಿಖ ರಹಾ ಹೈ ಔರ್ ಮುಂಹ ಮೇ ಚಲಾ ಜಾ ರಹಾ ಹೈ ಉಧರ ಬಾಹರ್ ಆ ರಹಾ ಹೈ. ಇತನೆ ಮೇ ಜೊ ಹೈ ಏಕ ಆದಮಿ ಆಯಾ ಜಂಗಲ್ ಸೆ ಲಕಡಿ ಗುಡೆ ಲೇಕೆ ಆಯಾ ಉಸ್ಕಾ ಮಾಲೂಮ್ ನೀ ಉಸ್ಕಾ ಅಂದ್ರೆ ಐಸೆ ಕೋಯಿ ಜಡಿ ಬೂಟಿ ಥಿ ಜಿಸೆ ಮಾಯಾ ಉಸ್ಕೋ ಅಸರ್ ನೀ ಕರ್ ರಹಾ ಥಾ ಓ ಕ್ಯಾ ದೇಖ ರಹಾ ಹೈ ದೋ ಪೈರ್ ಕೆ ಬೀಚ್ ಮೇ ಸೆ ಸಾಮನೆ ಕೆ ಪೈರ್ ಸೆ ಘುಸ್ ರಹೇ ಹೈ ತೋ ಪೀಚೆ ಕೆ ಪೈರ್ ಕೆ ಬೀಚ್ ಮೇ ಸೆ ನಿಕಲ್ ರಹಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಸಚ್ಚಾಯಿ ದೇಖ ರಹೀ ಹೈ ಔರ್ ಲೋಗೋ ಸಬ್ಗೆ ಸಬ್ಗೋ ಬಾಂಧ್ರ ಕಾಂಗ್ ಬಾಂಧತೆ ನಾ ಕ್ಷಣ ಡಂಡ ಘುಮಾತೆ ಇಸಿಲಿಯೇ ಉಸೆ ಮಂಡುಗೋ ಸಾಂಜನೆ ಲಗಾತಾ ಹೈ ಔರ್ ಉಸ್ಸೆ ಬನಾಯ ಸಿದ್ಧ ಕೆ ಮಂತ್ರ ಹೋತಾ ಹೈ ತೋ ಉಸ್ಕೋ ಘುಮಾ ದಿಯೇ ಜೋ ಮೈ ಬೋಲೇಗಾ ಉನ್ಕೋ ದಿಖೇಗಾ ಲೇನೋ ಕಿನ್ ಪರ ಅಸರ್ ಕರೇಗಾ ಜಿನ್ ಪರ ಉಸ್ ಪರ ಪಡೆಗಾ ತಬ್ ನಾ ಅವ್ ಉನ್ಕೋ ಲೋಗೋ ಕಾ ಭಯ ಕ್ಯಾ ಹೈ ತುಮ್ ದೇಖ ರಹೇ ಗಲತ್ ದೇಖ ರಹೇ ಹೋ ಐಸಾ ನೀ ಹೋ ತೋ ಪೈರ್ ಮೇ ಘುಸ ರಹೇ ಪೈರ್ ಸೇ ನಿಕಲ್ ರಹಾ ಹೈ ಬಕವಾಸ್ ಕರ ರಹಾ ಹೈ ಐಸಾ ಜಿಸ್ನೇ ಏಕ ಧಕ್ಕಾ ಮಾರ ದೂಸರೆ ಪೇ ಚಲಾ ಗಯಾ ಜಿಸ್ ಜಿಸ್ನೆ ಉಸ್ನೆ ಟೋಕರಿ ಕೋ ಛೂತೆ ಗಯಾ ಉಸ್ ಉಸ್ಕೋ ಸಹಿ ದಿಖನೆ ಲಗಾ ಯೇ ತೋ ಗಜಬ್ ಬಾತ್ ಹೈ ಇಸ್ಲಿಯೇ ಐಸಾ ನೀ ಹೋ ಸಕತಾ ಯೇ ಮಾಯಾವಿನೇ ಕಹ ದಿಯಾ ವಹೀ ಆಪ್ ದೇಖೆ ಕೋಯಿ ಜರೂರ್ ನಹೀ ಹೈ ಯದಿ ಆಪ್ ಪರ್ ಉಸ್ಕಿ ಜೋ ಮಾಯಾ ಸೇ ಜೋ ಮಂತ್ರ ಸೇ ಪಹಲೇ ಬಾಂಧತಾ ಹೈ ವೋ ಬಂಧನ್ ಕಾ ಅಸರ್ ನಹೀ ಕರೇಗಾ ಆಪ್ಕೋ ಯಥಾರ್ಥ ದಿಖೇಗಾ ವಾ ನ ಮಕಾನ್ ಹೈ ನ ಮಕಾನ್ ಖಾ ರಹೇ ಹೋ ಪ್ರಾಸಾದದ ನಿಗರಣ ಆದೇ ಮೋಹ ವಿಕಲ್ಪಿತಸ್ಯಾಪಿ ಉಸ ಮಾಯಾವಿಕ ಅಪ್ನೆ ಮೋಹ ವಿಕಲ್ಪಿತ ಹೋರಿಗೆ ಬಾವಜೂದ ಭೀ ಬಹುದೃಶ್ಯತ್ವದ ಬಹುತ ಉಸ್ಕೋ ಉಸಿ ರೂಪ ದೇಖ ರಹೇ ಹೈ ಅತ್ರಾಪಿ ಅನ್ಯ ಮೋಹಾದೇರ್ ಅನ್ಯ ದೃಶ್ಯತ್ವ ಕ್ಯೂ ನಾತ್ ಇಸೆ ಅನ್ಯ ಮೋಹಾ ಅನ್ಯ ದೃಶ್ಯತ್ವ ಕ್ಯೂ ನಹೀ ಹೋವೇಗಾ ಏಕ್ ದೇಶಿ ಪೂಜ ರಹಾ ಹೈ ಇಸೆ ನಾನತ್ವ ಭೀ ಆ ಸಕ್ತಾ ಹೈ ತತ್ರಾಹ ನಚಿಂದ್ರಜಾಲೇತಿ ತತ್ರಾಪಿ ಪ್ರತಿಪುರುಷ ಭಿನ್ನಮೇವ ದೃಶ್ಯಮಿತ್ಯರ್ಥ ತ ಪೂರ್ವ ಪಕ್ಷದ ಪ್ರತಿಪುರುಷಕ್ಕೆ ಬರೆದ ಭಿನ್ನಭಿನ್ನೇ ದೃಶ್ಯ ಮಾನ್ನಾ ಚಾಹಿಯೇ ತರ ಸಂವಾದಕ್ಕೆ ಏನು ನಿಬಂಧನ ದೇವೇಕ್ ದೇಶಿನಿ ಪೂಜಾ ಮೇನೆ ಭೀ ವಹಿ ಹಾತಿ ದೇಖಾ ಮೇನೆ ಭೀ ವಹಿ ಹಾತಿ ದೇಖಾ ಸಬ್ ಹಾತಿ ದೇಖಾ ಕ್ಯೂ ಬೋಲ್ ರೀ ತ ಕಥೆ ತತ್ರ ತದೇವೈತಿ ಅದಕ್ಕೇನ ಬಲೇನ ಪ್ರತಿವಿಜ್ಞಾ ಬದ್ಯತೆ ಕಿಸ್ ಬಲ್ ಪರ ಪ್ರತಿಭೆಗೆ ಬಾಲಕರ್ ಪಾವಗೈತಿ ಅನ್ಯತ್ರ ಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತಸ್ಯ ಅಸಾಧಾರಣ್ಯ ದರ್ಶನಾತ್ ಇತ್ಯ ಏಕ ದೃಷ್ಟಿ ಐತಿ ತ ಕಥೆ ಭೈ ಇಸ ಭ್ರಮ ಕ ನಿವಾರಣ ತಭಿ ಹೋ ಸಕ್ತಾ ಹೈ ಪ್ರತಿವಿಜ್ಞಾ ಕ ನಿವಾರಣ ತಭಿ ಹೋ ಸಕ್ತಾ ಹೈ ಜಬ್ ಅನ್ಯತ್ರ ಉಸ್ಕಿ ಅನುಭೂತಿ ಯಥಾರ್ಥ ಮೇ ಆ ಜಾಯ್ ಜೈಸೆ ಏಕ ಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತ ದೃಷ್ಟಾಂತ ನೀ ಕೇನ ಬಲೇನ ಪ್ರತಿವಿಜ್ಞಾ ಬಾಧಿತಿ ಅನ್ಯತ್ರ ಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತಸ್ಯ ಅಸಾಧಾರಣ್ಯ ದರ್ಶನಾತ್ ಕಿ ವಹಿ ಚೀಸ್ ಅನ್ಯತ್ರ ಕ್ಯಾ ದಿಖ ರಹಾ ಹೈ ಅಸಾಧಾರಣ ದಿಖ ರಹಾ ಹೈ ಭೈ ಆಪ್ ಜಂಗಲ್ ಮೇ ಹಾತಿ ದೇಖ ರಹೇ ವೈಸೆ ಈ ಹಾತಿ ಥೋಡಾ ಯಹಾಂ ದಿಖ ರಹಾ ಹೈ ಆಪ್ಕೋ ಜೊ ಸ್ಟೇಜ್ ಪೇ ಇಸ್ಕೆ ನಿರ್ಮಿತ ಹಾತಿ ಜೊ ಹೈ ದೇಖನೆ ಮೇ ಕುಛ ಹದ ತಕ್ ವೈಸೆ ಭೀ ದಿಖ ರಹೇ ಇನ್ ಹರಕತೆ ಅಲಗ ಹೋಗಿ ಅಸಾಧಾರಣ್ಯ ವಹಾಂ ವಾಲಾ ವೈಸೆ ಹರಕತೆ ನೀ ಕರ ಸಕ್ತಾ ಅಬ್ ಯೇ ಹಾತಿ ಜೊ ಹೈ ಆರಾಮ ಸೆ ಜೊ ಹೈ ದರ್ವಾಜೆ ಬಾಹರ ದರ್ವಾಜೆ ಅಂದರ ಆ ರಹಾ ಹೈ ಜಂಗಲ್ ಕಾ ಹಾತಿ ಆಯೇಗಾ ಕ್ಯಾ ತೋಡ್ದೇಗಾ ಸಾರ ದರ್ವಾಜಾ ವರ್ವಾಜಾ ವಹಾಂ ಪೇ ಘುಸಿ ನಹೀ ಸಕ್ತಾ ಯೇ ಮಾಯಾ ಹಾತಿ ಛೇದ ಸೇ ಭೀ ಅಂದರ ಜಾ ಸಕತೆ ಬಾಹರ್ ಆ ಸಕ್ತಾ ಹೈ ದೆನ್ ಭಾಯ್ ಜಂಗಲ್ ಕಾ ಹಾತಿ ನಹೀ ಆ ಸಕ್ತಾ ನಹೀ ಜಾ ಸಕ್ತಾ ಜಬ್ ಉಸ್ಕಾ ಅನುಭವ ಹೋತಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ತಬ್ ಮಾಲೂಮ್ ಹೋತಾ ಓಹೋ ಜೊ ಪ್ರತಿಭೆ ಹಾತಿ ಹಾತಿ ಚಿಲ್ಲಾ ರಹಾ ತಾ ವೋ ಹಾತಿ ಥಾ ಹೀ ನಹೀ ವಹಾಂ ಪೇ ತಬ್ ಸಮಯ ಯಾರ ಖಿಡ್ಕಿ ಸೇ ಕೈಸೆ ಹಾತಿ ಆ ಸಕ್ತಾ ಹೈ जो असली हाथी जब तक नहीं देखेगा अन्यत्र हाथी का अनुभव नहीं होगा तो वो सोचेगा यही है सही है ऐसा ही होता है भ्रम में पड़ा रहेगा और प्रतिविज्ञा भी करते रहेगा भ्रम और प्रतिविज्ञा चक्र तब तक चलता है जब तक वास्तविक अनुभूति जो असाधारण के उससे भिन्न वस्तु अन्यत्र वास्तव में है उसका अन्यत्र दर्शन जब तक नहीं होगा इसे कहते हैं मोह कल्पित कथा अन्यत्र मोह कल्पित असाधारण वो भी मोह कल्पित है नहीं साधारण है वो असाधारण दर्शन आदित्याह एक दृष्टि थी ಏಕ ಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಸಿದ್ಧಿರ್ ವಾ ಅನೇನ ಸಮರ್ಥತೆ ಸೆ ಏಕ ಮೋಹ ಕಲ್ಪಿತ ಜೊ ಉಸ್ಕ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಉಸ್ಕಿ ಸಿದ್ಧಿ ಕೇಲಿ ಅಭಿ ಬಾತ್ ಕಹಿ ಗಯಿ ಹೈ ಅಪನೆ ದೃಷ್ಟಾಂತ ಕೋ ಮಜಬೂತ ಕರ ರಹಾ ಹೈ ವೋ ದೂಸರಾಂತರ ಮಾಹ ಏಕ ಸೇವೈತಿ ಸ್ಯಾದೇತ ಯಸ್ಯ ಮೋಹ ನಷ್ಟ ತಂ ಪ್ರತಿ ಪ್ರಪಂಚೋಪಿ ನಷ್ಟ ಜಿಸ್ಕೆ ಮೋಹ ನಷ್ಟ ಹೋಗ್ಯಾ ಉಸ್ಕೆ ಪ್ರತಿ ಪ್ರಪಂಚ ಬಿನ ಭಷ್ಟ ನೇ ಹೋಗ ಇದಂ ಪ್ರತಿ ಅನಷ್ಟಂ ಇದರದ ಅನಷ್ಟೇಗಾ ಇತಿ ಅಸ್ತು ನ ಚ ವಿರೋಧ ಲೋಭಗಂಧೋಪಿ ಯಾ ವಿರೋಧ
आशंका भी नहीं रह जाएगा। कल्पितस्य जो कल्पित होता है वो अचिंत्य स्वभावत्वात्, कल्पितस्य अचिंत्य स्वभावत्वेति, अचिंत स्वभाव वाला है। इसे कल्पित वस्तु किसी के प्रति नष्ट भी हो सकता है, किसी को नष्ट भी ना रहे, क्या आपत्ति है। जैसे जितेंद्र है कल्पित वस्तु है, नो बहुदृष्ट द्विचंद्र आदोपि एवं भाव नैत्या, तो पूर्व जैसा नहीं हो सकता है। द्विचंद्र इति अनेक जीव दूषणम उपसंहरति, अनेक जीववाद के दोषों को उपसंहार करते हैं, समाप्त करते हैं पूर्व पक्षी ने यहाँ। अत्र उच्यते सिद्धांत आरंभ करता है, यस्तावत् एका विद्या इति पक्षे दोष, एका विद्या पक्ष ने एक दोष दिया, एक विद्या पक्ष में जो जो दोष उसने दिया सो अनुपगमा देव परास्त, हम एक विद्या को मानते ही नहीं, इसका खंडन हो गया। जिसको मानते ही नहीं उसको उठा करके जितना भी दोष दो व्यर्थ है ये, हम मान रहे हैं और उसे दोष दो तब तो विचार किया जाए, दोष निवारण का प्रयास हम करें। जिस चीज़ को मानते नहीं उस पक्ष को उठाकर दोष दे रहे हो उसका निवारण करने क्यों प्रयास करें, व्यर्थ ही है। इसे कहते हैं एक अविद्या इति पक्षे दोष, ये यस्तावद उदित सो अनुपगमादेव प्रास्त, वह हमारे द्वारा तो स्वीकृत न होने के नाते अपने आप खंडित हो गया। कुछ लोग मानते एक जीववाद भी है, अनेक जीववाद भी है, इन्हें अच्छे स्वीकार करना हम उसको मुख्य रूप में मानते हैं। ब्रह्मण एव एकस्य तत्तद् अनादि अनंत विद्या, ऐसी है अविद्या अनादि है और एक नहीं अनंत विद्या है। एक ब्रह्म से सब समझते ना, इसी को तो रासलीला में भागवत ने बताया, एक कृष्ण है, हजारों गोपियां हैं और जितनी गोपियां हैं जिस आकार की हैं उसी आकार के अंदर कृष्ण हो गए। और लंबी है तो भी लंबे कृष्ण हैं, ठिंगड़ी है तो ठिंगड़े कृष्ण हैं, और लाल साड़ी पहने तो लाल धोती पहने हुए हैं। कारण में वृत्ति तादात्म्य तो दिखा रहे हैं वहाँ पर, वृत्ति अनंत है इन चेतन वही है, इन चेतन अनेक रूप क्यों भाषित हुआ, वृत्ति तादात्म्य के कारण से भाषित हुआ। कृष्ण एक है, अनेक कृष्ण क्यों भाषित हो रहे हैं, जैसे गोपी संपर्क हो वैसे दिख रहे हैं, हमारा चेतन में यही हो रहा है। जैसे वृत्ति से हम जोड़ रहे हैं उसको वैसे वृत्ति के आकार में वृत्ति विषय जैसा है उसे रंजित होता हुआ चेतन दिखाई देता है। यानी वास्तव ब्रह्म व चेतन एक है और अविद्या अनादि अनंत है। ऐसे ब्रह्मण एव एकस्य तत्तद् अनादि अनंत विद्यावच्छेदेन अनंत जीव निर्भासास्पदत्व प्रभा, अनंत जीव का निर्भास होने में कोई आपत्ति नहीं है, ऐसा हम स्वीकार करते हैं। अनंत जीव का निर्भास हो रहा है, एक सूर्य है, हजारों दर्पण लगा दो, हजारों गमले रख दो, हजारों में पानी डाल दो, उतनी सूर्य दिखाई देगा, तो सूर्य थोड़ा अनेक हो जाएगा इतने से। लेकिन जितने उपाधियां हैं उतनी, इसलिए उपाधियां अनंत मान लो, अविद्या अनंत मान लो, कोई आपत्ति नहीं है। एक चैतन्य मानने पर भी अनेक जीव मानने की जरूरत नहीं है, एक ही ब्रह्म है। लेकिन अविद्या उपाधि कारण से अब जीव संज्ञात हो गए तो अनंत जीव हो जाए, क्योंकि उपाधि अनंत है तो आपत्ति नहीं। फिर वे कहते हैं कि तत्तद् अनादि अनंत विद्यावच्छेदेन अनंत जीव निर्भास, अनंत जीवों का निर्भास यदि होता है, अनंत जीव निर्भासास्पदत्व को हम स्वीकार करते हैं, विषय होने में हमें कोई आपत्ति नहीं, इसे स्वीकार करते हैं। सतिच कल्प के कल्पना गौरव से दोष उत्पन्न, ये कहते हैं कल्पना महान गौरव है। कहते क्यों, हमारा ब्रह्मरूपी जो कल्पक जो चेतन अधिष्ठान है वो जब तक है जितनी जितनी कल्पना होते रहे क्या फर्क पड़ता है उसमें, कल्पक यदि है तो कल्पना होती रहे कोई आपत्ति नहीं, कल्पक के बिना कल्पना कहोगे तो दोष है, ये कैसा हो गया। और हमारा ब्रह्म तो सदा बना रहता है, उस अनंत ब्रह्मांड कल्पना होते रहे क्या फर्क पड़ता है, इसे अनादि अनंत कहते हैं हम लोग। कि सतिच कल्पके कल्पना गौरव से दोषत्वा एकस्या जीव से अनेक अविद्या सद्भाव गुमत, इतना ही नहीं एक ही जीव में भी अनेक अविद्या मानते हैं। भाई कई चीजों का ज्ञान आपको नहीं है ना, भाई आप वेदांत पट वेदांत के न्याय का ज्ञान है नहीं, मीमांसा का ज्ञान है नहीं, अर्थशास्त्र का ज्ञान है नहीं, नाट्यशास्त्र का ज्ञान नहीं, संगीत शास्त्र का ज्ञान नहीं, कितनी अविद्याएं आपके पास है, एक नहीं अनेक अविद्या है। एक जीव है तो उसमें जब अनंत अविद्याएं हो सकती है, अनेक अविद्याएं हो सकती है, एक ब्रह्म में अनंत अविद्या होने में क्या आपत्ति है। एकस्यापि जीवस्य अनेक अविद्या सद्भाव अपगमात् इष्ट सिद्धिकारैरपि यावन्ति ज्ञानानि तावन्ति अज्ञानेति अनेक अविद्या स्वीकारात्, जितना ज्ञान है उतनी अज्ञान, क्योंकि जिन जिन वस्तुओं का ज्ञान आप कह रहे हो उन वस्तुओं का अज्ञान भी आपको है। आप कहते घट का ज्ञान है, आपको घट का अज्ञान भी है, यदि घट का ज्ञान नहीं होता तो घट का ज्ञान हुआ ही कैसे, घट ज्ञान है अभी उन्हें पहले घट का ज्ञान था, एक बात। दूसरी बात, कभी भी किसी वस्तु का सर्वांश किसी का ज्ञान हो नहीं सकता,
कभी नहीं हो सकता है। अभी अभी पन्ना खोल रहे, इतने तो देख रहे हैं, इतने भी जिन पंक्ति को पर आप आंग जो उसी को तो जान रहे, बाकी को कहाँ जान रहे। आप पूरा ग्रंथ भी पढ़ लेते हैं, एक एक शब्द के कर सब कुछ थोड़ा रहता है। इसे किसी भी चीज का भी ज्ञान ले लो, सर्वांश ने कभी ज्ञान हो ही नहीं सकता। इसे यद अंश में ज्ञान है, उसे भिन्न अंश में अज्ञान वहीं पर बैठा हुआ है। हर व्यक्ति के अंदर जितने ज्ञान है उतनी अज्ञान कहना कोई गलत नहीं है। कहते ननु अपारमार्थिकत्व भेद भान से एक अविद्या सिद्धेर अविद्यांतर कल्पना व्यर्था। यदि अपारमार्थिक प्रपंच, फिर तो ये जितने भी जो आपका भेद भान है वो एक अविद्या के द्वारा सिद्ध हो सकती है, तो अनेक अविद्या को मानने की जरूरत क्या है, व्यर्थ है। ऐसे पूर्व पक्ष ने कहा दी न व्यर्था, व्यर्थ नहीं है। क्यों? विद्वत विद्वत गुरु शिष्य बंध मोक्ष आदि व्यवस्था सिद्ध रेव प्रयोजनत्व। अनेक अविद्या का मानने का प्रयोजन यही है, जिस प्रयोजन के परेशान तुम हो रहे थे या कैसे सिद्ध होगा परेशान थे, उसी व्यवस्था हम इससे दे सकते। अनेक अविद्या मानने पर ही सारी व्यवस्था बनेगी। एक अविद्या पक्षे भी स्वप्न ही व्यवस्था सिद्धित्य। तब पूर्व पक्ष ने कहा भाई एक अविद्या पक्ष में भी स्वप्न में क्या है, एक अविद्या अन्य को बना लिया है, वैसे यहाँ जागृत में हो जाएगा। यदि ऐसा कहता है बड़े चालाकी से तुम कह रहे हो, लेकिन तुम फंसे इसमें। हम पूछते हैं भाई तत्किम स्वप्न कल्पिक विद्या जागृत व्यवहार कल्पिक उत अन्य। भाई हम पूछेंगे जागृत कालीन अविद्या ने ही स्वप्न में कल्पना करा है या स्वप्न कालीन अविद्या ने जागृत की कल्पना करी है? कौन कौन सी अविद्या कल्पना की? एक अविद्या बोल रहे हो ना, दो अविद्या तो है तुम्हारे मन में, कौन सी अविद्या? स्वप्न कालीनी अविद्या ने ही स्वप्न काल में अनेक पदार्थ बनाया, और वही अविद्या जागृत पदार्थ को बनाएगा कहोगे तो कोई बना ही नहीं सकती है, क्योंकि जैसे जगेगा अविद्या भी खत्म हो जाती है। स्वप्न के पदार्थ में कल्पना कर अविद्या टिकेगी क्या? जगत ही बराबर, तो ये व्यवस्था तुम्हारा जगत बनेगा ही नहीं। फिर ये स्वप्नकालिक अविद्या जैसे अनेक पदार्थों को बना लेता है, वैसे ही स्वप्नकालीन अविद्या ने ही जागृत काल अनेक पदार्थों को बनाए कहोगे ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि जगत ही बराबर स्वप्न ही खत्म, उसका विद्या भी खत्म हो गई, बिना अविद्या का कैसे खड़ा हो गया जगत जागृत का? वही विकल्प उठा इसलिए किम स्वप्न कल्पिका एव अविद्या, स्वप्न को कल्पना करने वाली जो विद्या है उसी अविद्या ने जागृत व्यवहार का भी कल्पना करी है, वो तो अन्याय दूसरी मानते हो। आद्य प्रबोध स्वप्न कल्प का अविद्या निवृत्त हो जागृत व्यवहारोपि सर्वो निवर्तेता, कि यदि स्वप्नकालीन अविद्या नहीं जागृत काल के जगत को उत्पन्न करेगी, यदि ऐसा कहोगे ये हो ही नहीं सकता, क्यों? प्रबोधे स्वप्न कल्प का अविद्या का निवृत्ति हो जाती है, उस अविद्या की निवृत्ति होने से क्या होगा, जग व्यवहार भी निवृत्त हो जाएगा, ये समस्या खड़ा हो जाएगा आपके सामने। इति विनैव परमिद्या मुक्ति से आज बिना परमिद्या की मुक्ति हो जाएगी सब अनिवृत्त हो, वाह यदि मार्ग इसमें निवृत्त नहीं होता, जगने के बावजूद भी स्वप्नकालीन अविद्या निवृत्त नहीं होता, यदि ऐसे कहोगे फिर से स्वप्न पदार्थ भी दिखना चाहिए जागृत में, ये स्वप्न काल में क्यों दिखता, क्यों ऐसा कारण है यहाँ पे। अनिवृत्त हुआ अविद्या तत्व ज्ञान निवृत्त हो दृष्टान्त भावत, यदि आप कहोगे अविद्या जो है स्वप्नकालीन अविद्या जगने के बाद निवृत्त नहीं होता है, यदि ऐसे कहोगे तो ब्रह्मविद्या से अविद्या निवृत्त होती है, उसमें दृष्टान्त स्वप्नवत दे रहे थे, अब वो दे नहीं सकते। कि स्वप्न क्यों बना रहे थे हम, जगना मन विद्या उसे स्वप्न मने अविद्या, जगने से स्वप्न नष्ट हो जाता है, मने इसलिए विद्या से अविद्या नष्ट होता है, इसमें दृष्टांत हमेशा स्वप्न दिया करते थे, अब आप नहीं दे पाओगे, क्योंकि आपने कहा स्वप्न कालीन अविद्या जगने पर भी नष्ट नहीं होती है, ये नष्ट नहीं होगी फिर तो ब्रह्म विद्या से भी अविद्या नष्ट होगी, ये आपत्ति आया तुम्हारे मत में दृष्टांत नहीं दे पाओगे। तत्व ज्ञानात निवृत्त हो दृष्टान्त भावात ब्रह्म ज्ञानात अज्ञान निवृत्ति न सिद्धे, ब्रह्म ज्ञान से ज्ञान निवृत्ति सिद्ध नहीं हो पाएगी, यह आपत्ति है। ननु तत्वाभास विरोधिनो अग्रहण मिथ्याज्ञानयो शुक्ते तत्व ज्ञानात निवृत्तेर दृष्टत्वात ब्रह्म तत्वाभास विरोधिनो अज्ञान से ब्रह्म तत्व ज्ञान निवृत्तिर अवगंतुम शक्यते चेत। तब वो कहता है ऐसा है ना, हमारा दूसरा दृष्टांत, उस दृष्टांत को पकड़ने कोई जरूरत नहीं हमें स्वप्न से, कि वो दृष्टांत लेगा शुक्ति आदि का, इदम रजतम शुक्ति ज्ञान जो था उसका निवर्तक कौन हुआ, यम शुक्ति ज्ञान यथार्थानुभव, जो शुक्ति का अनुभव होते ही वो निवृत्त हो गया, उसी प्रविद्या आते ही अविद्या निवृत्त हो जाएगी। तत्व भाष विरोधिनो, तत्व के अवभाष विरोधी कौन है, एक तो सबसे पहला अग्रहण, दूसरा मिथ्या,
और ग्रहण होने से विपरीत ग्रहण हो जाता है आपको, या मिथ्या ग्रहण होने से भी विपरीत ग्रहण हो जाता है आपको। शुक्त्यादि तत्व ज्ञानात्, इन वो दोनों क्या हो जाता है, शुक्त्यादि तत्व ज्ञान होने से निवृत्त हो जाता है। दुष्टत्वात् देखा गया इसे ब्रह्मतत्व भास विरोधिनो अज्ञानस्य, ब्रह्मतत्व का भास विरोधी कौन था यहाँ, अज्ञान, उसका ब्रह्मतत्व ज्ञान निवृत्ति अवगंतुम शक्यते इच्छेत मैवाम केल कल पर विकल्प खंडन करेंगे। पूछते बताओ ये जो तुमने अनुभव बताया ये अनुमान रूप बोल रहे हो तुम, या आप इसको अर्थापत्ति कहना चाहते हो, क्या कहना चाहते हो, या दृष्टांत दर्शना संभावना, या तीन विकल्प, किमिदम अनुमानम, औषध अर्थापत्ति, अथवा दृष्टांत दर्शनात् संभावना मात्रम, या दृष्टांत का दर्शन होने से संभावना मात्र लेकर चल रहे हो, ब्रह्म विद्या से विद्या की निवृत्ति होती है संभावना है, अनुमान से पक्का कर रहे हो या अर्थापत्ति से पक्का कर रहे हो या संभावना मात्र कथन कर रहे हो तुम, तीनों ही पक्ष ठीक नहीं है, खंडन करेंगे, अनुमान भी नहीं हो सकते इत्यादि। इन विकल्पों को जहाँ से पहले टीका देख लेते हैं, समाधातु उपक्रम यात्रे थी ननो तरी कल्पना गौरव मुक्ता, कल्पना गौरव ने कहा था सती च इत्यादि, तरी एकस्यापि अनेका विद्या कल्पेरन, एकस्यापि एक का भी अनेको विद्या मान्य पड़ जाएगी, तत्कार्य ब्रह्माणा विभिन्नता तत्कार्यभूत ब्रह्म में भिन्नता होने से, तब सिद्धांत की तो वो मिथ्या बिल्कुल ठीक है, हमें स्वीकार है अनेक विद्या मानेंगे। एकस्यापि एक जीववादी भी अपि अयम अर्थ अंगीक्रियते, और एक जीववादी के द्वारा भी स्वीकार करना ही पड़ता है इष्ट सिद्धिकार, एक जीववादी उनके द्वारा भी स्वीकार किया गया, प्रत्येक जीव में अनेक जितने ज्ञान है उतना ज्ञान उन्होंने स्वीकार कर लिया। जब जीव में अनेक विद्याएं हो सकती हैं तो ब्रह्म में अनेक विद्या मन आपत्ति क्या हो रही है, पूर्व पक्षी आशय मनुद्य दूषित, पूर्व पक्ष का आशय का अनुवाद कर दूषित नन इत्यादि ना, नियम अपनी व्यवस्था एका विद्या शक्य संपादा, यानी यह व्यवस्था भी हम एक अविद्या से व्यवस्था दे सकते हैं संपादन कर सकते हैं, क्योंकि इत्याशंक्य स्वप्न जागृत प्रतिबंधी अपरिहर्ति, स्वप्न और जागृत प्रतिबंधी के द्वारा खंडन करते पूर्व पक्ष का, तत्किम स्वप्न इत्यादि ना, स्वप्न में जो वस्तु कल्पना करने वाली अविद्या ही जागृत वस्तु कल्पना करती है, या जागृत में रहने वाली अविद्या ही स्वप्न में कल्पना करती है, दोनों ही नहीं हो सकता, स्वप्नकालीन अविद्या जागृत की वस्तु कल्पना नहीं कर सकती क्योंकि वो रहती ही नहीं, खत्म ही हो जाती है, और जागृत का नहीं विद्या यदि वहाँ वस्तु में कल्पना किया है तो यथा जागृत हुआ वहाँ भी मानना चाहिए था, वहाँ होता नहीं, टिकाऊ नहीं। जागृत का विद्या के जो कल्पित वस्तु है वो दिन प्रतिदिन अनुभव में आ रहा है ना, टिकाऊ है, यानी यही अविद्या वहाँ भी कल्पना करती स्वप्न में भी, वो भी टिकाऊ कल्पना करना चाहिए, रोज वही वही स्वप्न आना चाहिए, वही सब व्यवहार होना चाहिए वहाँ पर भी, होता नहीं। इसलिए जागृत विद्या स्वप्न कल्पना कर रही है, न स्वप्न का विद्या जागृत कल्पना करती है, दोनों भिन्न भिन्न विद्या हैं, अपने अपने जब काम करते हैं, अनेक विद्या माननी पड़े, मूला विद्या तुला विद्या व्यवस्था देना पड़ा आपको, एक बंधन कारण होता मूला विद्या है और ये सब तुला विद्या है। ननो निवर्तताम नाम स्वप्न व्यवहार निवर्तक प्रबोधेन जागृत व्यवहारोपि किम नश्चिन्नम इति, यदि कहे ठीक है स्वप्न व्यवहार की निवृत्ति के होने से उसकी अविद्या भी निवृत्त हो गई, जगते पर जागृत भी निवृत्त होता है कहते हो तो निवृत्त होने दोनों अच्छी बात है, तो फिर बिना विद्या की मुक्ति हो जाएगी, ये कहे दोष। तत्रह विनैव ब्रह्म विद्या इत्यादि, यद्यपि जागर अवस्थायाम तद विरोधी बाधक उदय अपनी तस् न निवृत्ति, जागृत अवस्था के तद विरोधी बाधक उदय होने पर भी तस् न निवृत्ति उसकी निवृत्ति नहीं होती है, तथापि तत्वज्ञानाद अज्ञान निवृत्त अस्ति, तत्वज्ञान से अज्ञान निवृत्ति होती है। इसमें दृष्टांत क्या है, दृष्टांतांतर शंकत है, उसे दृष्टांतांतर देकर हम शंका करते हैं, नत्वेति शुक्ति का दृष्टांत तेनैव इति मैंने स्वप्न ज्ञान है नित्यर्थ, तेनैव मैंने स्वप्न का ज्ञान के द्वारा ही मूल में आगे समाधान में है, आद्य तेनैव अज्ञान अनेकांतिकता समाधान में आ रहा है, उसके लिए अवतरण करते नहीं मैंने स्वप्न ज्ञान है ना इत्यर्थात करती है, मूल में लौटी आद्य तेने व अज्ञान है ना अनेकांतता, मैंने स्वप्न का अज्ञान को लेकर के तुम्हारा हेतु यह व्यभिचारी हो रहा है, अनेकांतिकता है, क्यों अनुमान क्या कर रहा था, वो अनुमान का कर क्या था नीचे दिया, विमदम अज्ञान तत्व ज्ञान निवर्त्यम
तत्वज्ञान विरोधित्वात् संप्रतिपन्न शुक्ति ज्ञानवत्, ये उसका अनुमान का स्वरूप था। उसका हेतु क्या था वहाँ? तत्वज्ञान विरोधित्वात्, ये हेतु था। ये हेतु का व्यभिचार हो रहा है कहाँ? स्वप्न काल के अज्ञान में ही जा रहा है, स्वप्न कालीन के अज्ञान में ही व्यभिचार हो गया। कैसे? तत्वज्ञान का अविरोधी है, विरोधी तो नहीं है वहाँ पर, लेकिन वह हेतु आपका जा रहा है, तत्वज्ञान विरोधी दिख रहा है। तो इसलिए आपका जो है स्वप्न का अज्ञान में तेनी अज्ञान में स्वप्न का अज्ञान ही नहीं, वह अनेकांतिकता, क्योंकि कोई भी अज्ञान है अपने स्वरूप तत्व तत्वज्ञान के साथ कोई विरोध नहीं है, तभी तो टीके हैं। और आपका स्वरूप भी है और अज्ञान भी है, तत्वज्ञान के साथ विरोध कहाँ है उसका? कोई विरोध नहीं दिखता है। क्यों इतना ही ज्ञान को जागृत में नहीं दिखना चाहिए, जार स्वप्न क्यों हो रहे हो उसको? ये बात स्वप्न अज्ञान है अनेकांतिकत्व आपत्त है। प्रबोधे भी तस्य निवृत्ति अनुपगमान, तो जगने के बावजूद भी उसकी निवृत्ति नहीं मानी गई है। न द्वितीय ज्ञान निवर्तित्व मंत्रे नैव तत्वभास विरोधित्व से स्वप्न अविद्यावद उपपत्ति है, अन्यथापि उपपत्ति, अन्यथा अनुपत्ति है ना, अर्थापत्ति दे रहा है, अर्थापत्ति अन्यथा अनुपत्ति है। ऐसा नहीं मानो व्यवस्था नहीं बनेगी, कभी ऐसा के बिना भी व्यवस्था हो सकती है। क्या है वही बता रहे हैं, ज्ञान निवर्तित्व मंत्रेणा भी ज्ञान निवर्तित्व के बिना भी तत्वभास विरोधित्व से तत्वभास विरोधित्व को लेकर के स्वप्न का विद्यावद के समान उपत हो सकता है। ये स्वप्न का विद्या नष्ट क्यों हुआ? तत्व ज्ञान से थोड़ा नष्ट हुआ, जगने मात्र से नष्ट हो गया। तत्व अवभास विरोधित्व से जो है ते निवर्तित्व मंत्रेणा भी तत्वभास विरोधित्व से स्वप्न विद्यावद उपत्ते स्वप्न का विद्या के समान ही हो जाता है। भाई तत्व ज्ञान होना कोई जरूरी नहीं है, विपरीत तत्व उपस्थित हो जाए तो भी वो निवृत्त हो गया, न जागृत उपस्थित होते ही स्वप्न निवृत्त हो रहा है, देख रहे हैं। न तृतीय स्वप्न विद्यावत वैपरीत्य से असंभवात, तृतीय पक्ष भी नहीं हो सकता है। संभावना की तुम कह रहे हो ब्रह्म विद्या से अविद्या की निवृत्ति का, यह भी नहीं हो सकती है कि स्वप्न की अविद्या के समान विपरीत भी हो सकता है। भाई स्वप्न की अविद्या क्या है? इसमें निवृत्त हो गई जागृतार से, फिर वह आ जाती कि नहीं आती है? उसे फिर दोबारा विद्या आ जाए ब्रह्म विद्या के निवृत्त होने के बावजूद क्या फायदा होगा? विपरीत भी तो हो सकती है। अतः श्रुति प्रामाण्यात ज्ञानाद अज्ञान निवृत्ति अध्यवसाय, ये तो पूर्व पक्ष कहेगा भाई श्रुति के प्रमाण के मान लूंगा ज्ञान से अज्ञान की निवृत्ति होती है, आगम प्रमाण पकड़ लिया वो तरही, तो फिर हमारी बात भी मानना पड़ेगा अनेक विद्याओं को। क्यों? भूयश्चान्ति विश्व माया विनिवृत्ति, विश्व माया माने अनेक अविद्या, विश्व माने अनेक, सर्व विश्व उभा, विश्व माने सर्व माने अनेक, माया मैंने अविद्या, अनेक अविद्या भी श्रुति के माननी पड़ेगी। इत्यादि श्रुति प्रामाण्याद अनेकानि अज्ञानानि तन्निवृत्तिश्च क्रमेण इति स्वीक्रियताम, अनेक अज्ञानवान मानना पड़ेगा और उनकी निवृत्ति भी एक साथ मोक्ष सबका नहीं होगा, क्रमेण ही जिसको विद्या प्राप्त होगा उसकी अविद्या नष्ट हो गई, जिसकी विद्या नहीं हुई उसे नष्ट नहीं हुआ, तो क्रमेण ही सब मुक्ति होगा यह मानना होगा। द्वितीय तो तवापि अनेक अविद्या कल्पना दोषस्तदवस्था एव, द्वितीय तो अद्वितीय पक्ष में कल स्वल्प कल अविद्या जागृत व्यवहारिक होता अन्य, वो अन्य के लिए कार्य। द्वितीय तो तवापि अनेक अविद्या कल्पना दोषस्तदवस्था एव, यदि आप अन्य मान लिए फिर आपने भी अनेक अविद्या मान ही लिया तो दोष वैसे वैसे रह जाएगी, ये कार्य।